देखिए कितना सारा सामान है। वाह देखिए बहुत ही खूब। ये देखिए कितना सारा सामान है हमारे पास। ये देखिए है किसका सामान, चलो हम देखते हैं। देखिए वाह बहुत ही खूब। ये देखिए चलो। ओ नो, ये देखिए ओ दुकानदार वाली परी बैठी हुई है। ओ दुकानदार भाई, ये सामान, ओ नो, ये क्या स्पाइडरमैन वाली गाड़ी, ये कितनी सुंदर चल रही है। वाह बहुत खूब। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। ओ नो, ये देखिए बहुत ही खूब। वाह बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर। ये देखिए दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप भी इस गाड़ी का लुत्फ उठाएं। ये देखिए आप भी इस गाड़ी के लिए लेके आइए। ये देखिए हमने चाइना से मंगाई है ये गाड़ी, बहुत ही सुंदर है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। ये देखिए कितनी सुंदर गाड़ी है दोस्तों। आप भी देखिए हमारी गाड़ी को, देखिए कैसे डांस करती है ये गाड़ी। देखिए कितनी सुंदर दिख रही है हमें, बहुत खूब। ये देखिए हाँ, ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं कितने तोड़ते मड़ोड़ते हुए ये गाड़ी हमें दिख रही है। वाह आप भी देखिए दोस्तों और इस गाड़ी का आनंद उठाइए। वाह ये सारा सामान बहुत ही बढ़िया है। चलो हम इस गाड़ी को, ओ नो, ये क्या, ये देखिए हाथी राजा, और ये देखिए ट्रैक्टर। चलो हम इसके ऊपर इसको चढ़ाते हैं और इसको हम आपको दिखाएंगे। वाह देखिए कितना बढ़िया तमाशा करता है ये हाथी राजा। देखिए कितने स्टाइल में खड़ा है। और ये देखिए ओ नो, ये तो लुढ़क फुड़क गए। इसको हम अच्छे से रखते हैं और ये देखिए चला के दिखाते हैं। वाह बहुत खूब। चलो हम इसको दुकानदार भाई से पूछते हैं। ये देखिए दुकानदार भाई, ये कितने का है? ये देखिए हाथी राजा और ट्रैक्टर, ये कितने का है ये बताइए। 1 रुपया का। ओ नो, 1 रुपये का? दुकानदार भाई कह रहे हैं 1 रुपये का, ये तो बहुत ही सस्ता है। चलो हम इसको ले लेते हैं और ये देखिए स्टाइल में चलाते हुए दिखाते हैं। ओ नो, ये क्या हुआ? ओ ये देखिए लोमड़ी का है, इसमें इसका एक्सीडेंट हो गया। ओ वो तो लुढ़क गई है। ओ नो, बहुत ही खतरनाक बात है। ये हाथी राजा उतरते हुए इनकी हेल्प करने के लिए उतर रहे हैं। ये देखिए और उतरते उतरते हाथी राजा भी लुढ़क गए। ओ नो, ये देखिए दोनों लोग लुढ़क गए हैं। चलो चलो अब इनकी हम हेल्प करते हैं और हम इन्हें एक एक करके खड़ा कर देते हैं। ये देखिए बहुत खूब। चलो चलो हाथी राजा तुम भी चलो। ये देखिए हाथी राजा बहुत ही बढ़िया, आपने हेल्प करी, हमें अच्छा लगा। ऐसे ही दोस्तों आप भी हेल्प करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो चलो इस ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ जाओ दोनों लोग और हम जल्दी से आपको आपके घर पहुंचा देंगे। ये देखिए अभी पहुंचिए क्योंकि आप इनके दोस्त बन चुके हैं। जाइए जाइए आगे देखते हैं। ओह ये क्या? ओ नो, लॉयन। ओह ये तो बहुत ही खतरनाक है, इसको हम नहीं छू सकते क्योंकि ये खा जाएगा। बच्चों आप भी इससे बच के रहना। चलो चलो हम इस बंदूक से इस लॉयन को मारते हैं। इसको मारो, मारो इसको भी मारो। ओ नो, दुकानदार भाई से पूछते हैं। दुकानदार भाई ये बंदूक कितने की है? 1 रुपया की। ये लॉयन आपके पास कहाँ से आया? ये तो हमें खा जाएगा। जंगल से आया। अरे मर गए, ये चुप्पे से जंगल से आ गया है। ओ नो, चलो हम इसको इस बंदूक से मार के भगाते हैं। हटाओ हटाओ, नहीं तो ये दुकानदार भाई को भी खा जाता अभी। दुकानदार भाई क्या सांड देखिए कितना काला पीला हो रहा है। चलिए इस सांड को मैं इस साइड से रख देते हैं। और ये गुड़िया रानी सांड से डरने लगी और रोने लगी। चलो चलो तुम स्पाइडरमैन की गाड़ी पे बैठ जाओ, बहुत ही बढ़िया लग रही हो तुम। चलो स्पाइडरमैन की गाड़ी पे स्टाइल से बैठिए। ये देखिए बहुत ही स्टाइल में बैठी हुई है। ओ नो, स्पाइडरमैन की गाड़ी जब स्पाइडरमैन को नहीं बख्शती तो तुम्हें क्या बख्शेगी। ये देखिए ओ नो, स्पाइडरमैन की गाड़ी पे लेट गई गुड़िया रानी। वाह बहुत ही खूब। ये देखिए गुड़िया रानी लेट गई। वाह कितने स्टाइल में है गुड़िया रानी। चलो चलो हम इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं, आगे देखते हैं। ये क्या? ओ नो, ये देखिए एक और स्पाइडरमैन की गाड़ी। ये देखिए दुकानदार भाई से हम पूछते हैं और ये गाड़ी हम खरीद लेते हैं। दुकानदार भाई ये गाड़ी कितने की है? 1 रुपया की। ओ नो, 1 रुपये की? ये 1 रुपये की, 1 रुपये की, ये 1 रुपये की, 3 रुपये की 3 गाड़ी। वाह बहुत ही खूब। देखिए हमने तीनों गाड़ी खरीद ली है और हम आगे देखते हैं। ये क्या? ये तो सांड है। चलो हमने इसको इधर रखा था, ये कहाँ से आया बीच में? चलो चलो इधर देखते हैं। ओह ये क्या? स्कूटर और ये टेडी बियर। चलो हम टेडी बियर को स्कूटर के ऊपर बैठाते हैं और इसको चला के देखते हैं ये कैसा लगता है। ये देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है दोस्तों, आप भी इसको लेना। चलो हम भी इस दुकानदार से पूछते हैं। ये दुकानदार ये दोनों चीज़ें कितने की हैं? 1 रुपया की। 1 रुपये की? ओ नो, 1 रुपये में 2 आइटम। वाह बहुत ही बढ़िया। चलो चलो हम इसको चला के दिखाते हैं आपको। ये देखिए कितना सुंदर चल रहा है, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए वाह, ये ट्रैक्टर टेम्पू लुढ़क चुका है।
चलो हमने सीधा कर दिया। अब ये देखिए हम बंगू को नचा के दिखाते हैं आपको। देखिए वाह, ये देखिए बंगू कितना बढ़िया नच रहा है। ओ नो, ये स्कूटर वाले भैया कहाँ से आ गए। ओ नो, ये देखिए ये क्या, ये गाड़ियाँ रॉन्ग साइड पे आ रही हैं और इधर से सीधे जाते जाते ये इधर घूम गई। बहुत ही खतरनाक मंजर है। चलो हम सीधा कर देते हैं इन गाड़ियों को। इधर भी, आप भी इधर आइए, इधर से इधर जाइए भाई साहब, इधर जाइए, इधर रास्ता है, आपको भी नहीं पता। ये तो भाई साहब ठीक चल रहे हैं। चलो इनको भी ठीक कर देते हैं, इन्हें भी हम तीनों को बता देते हैं। देखिए 3 गाड़ियाँ, वाह कितनी सुंदर गाड़ियाँ हैं। चलो एक गाड़ी से हम पूछते हैं दुकानदार भाई से, ये गाड़ी कितने की है। 1 रुपया की। अरे वाह, देखिए कितनी सुंदर गाड़ी है। ये देखिए 1 रुपए की। वाह, इस तीनों गाड़ी को हम खरीद लेते हैं 3 रुपए में। वाह बहुत ही खूब। देखिए दोस्तों आप भी लेके आइएगा, बहुत ही बम्पर ऑफर है। 1 रुपए 3 रुपए की 3 गाड़ी है। देखिए दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।